खांसी के लिए रामबाण औषधि एलन का ब्रोंकाइटिस ड्रॉप। यह एक होम्योपैथिक औषधि है। चाहे जितनी पुरानी से पुरानी खांसी हो, जैसी भी खांसी हो, ये आपके फेफड़ों के लिए, आपकी फेफड़ों की नसों के लिए उसको ताकत प्रदान करती है एवं फेफड़ों के इन्फेक्शन को भी दूर करता है। देखा गया है कि पुरानी से पुरानी खांसी के लिए बहुत ही असरकारक दवा है। ऐसे वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एवं लाइक करना ना भूलें।